बच्चों की खास तौर से बात करूँ, तो बच्चों में तो इसका मैक्सिमम रोल वायरसेस का है। हुँ। कुछ एग्रेसिव वायरसेस होते हैं, कुछ माइल्ड वायरसेस होते हैं जो 2, 4 त 5 दिन में ठीक हो गए। कुछ बच्चे 5 से 7 दिन, 10 दिन भी लेते हैं, खाँसियाँ थोड़ा ठीक होने में टाइम लगती है। बहुत सारी खाँसियाँ ज़्यादातर वायरल कॉफ होती हैं, लेकिन बच्चों में बहुत सारे बच्चे स्पेशली जो यंगर एज वाले बच्चे होते हैं, 6 महीने से छोटे या 1 साल से छोटे, इनमें चेस्ट में सो कॉल्ड कंजेशन जिसे हम बोलते हैं ब्रोंकोस्पैज़म बड़ा हुँ, कॉमन है इन वायरसेस के। हुँ। अगेन वो भी एक रिफ्लेक्स कॉफ है। उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा दवाई की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट किसी गाइडलाइन में एंटी एलर्जीज़ का बहुत ज़्यादा ये ज़िक्र होता ही नहीं है। बाहर के किसी कंट्री में तो कॉफ सिरप ज़्यादा दिया ही नहीं जाता। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।